यह है चाइना के सबसे महंगे जॉब में से एक, जिसे पोर्सिलेन रेस्टोरिंग कहते हैं। इस काम को करने के लिए कुछ लोगों को साल में 3 लाख डॉलर तक दिए जाते हैं, क्योंकि ये बॉल हजारों डॉलर का होता है, जिसमें आपको एक भी गलती नहीं करनी है, वरना लाखों का चीज बर्बाद हो सकता है। लेकिन रेस्टोरेशन सिर्फ पीसेस को नहीं चिपकाते, बल्कि पहले उन्हें वायर से एक स्ट्रॉन्ग बेस बनाना पड़ता है, फिर उस स्ट्रक्चर को फिल करके उसका ओरिजिनल शेप वापस लाते हैं और लास्ट में उस पे गोल्ड डस्ट लगाते हैं और हाथ से उसके पैटर्न्स को दोबारा पेंट करते हैं, जिससे वो चीज पहले से भी ज्यादा खूबसूरत हो जाती है।